खांसी की समस्या से हो परेशान तो डरने की क्या है बात। पहला आयुर्वेदा है आपके साथ। अगला उपाय जिनको बहुत भयंकर नजला रहता है 3 दिन में ठीक हो जाता है। 3 ग्राम मुलेठी, 1 ग्राम दालचीनी और 7 दाने छोटी इलायची के 400 ग्राम पानी में इसको अच्छे से उबाल लेना है। उबालने के बाद आपको इसको छान कर ठंडा कर कर इसमें मिश्री मिलानी है। मिश्री मिलाकर आपको इसका सुबह शाम सेवन करना है। कैसा भी नजला हो 3 दिन में ठीक हो जाएगा। इसमें परहेज सुन लो, इसके खास करके परहेज भी हैं। लाल मिर्च, गुड़, तेल और खटाई, 4 चीजों के आपको परहेज रखना है। अगर आप मेरे तक अपना प्यार पहुंचाना चाहते हो, अपना आशीर्वाद पहुंचाना चाहते हो तो सब्सक्राइब जरूर।